All, I hope you all are doing great. I'm Kanchan Bankoti, your EVS teacher from DPS Haldwani Lamachaur. So dear students, today we are going to start second part of chapter 20, drop by drop. Okay, but before starting our chapter, let's do a quick revision of part 1, which we have discussed in part 1. Okay, means on that day which we have discussed. So today we are going to do a quick revision of that. Okay, as we all know that water is very important for our life. Okay, and water help us to stay healthy. Okay, and we use water for doing different kind of activities. Okay, and different kind of activities like cooking is there, cleaning is there, bathing is there. Okay, and for the drinking purpose. Okay, and animals and plants, they also need water. Okay, animals and plants को भी किसकी जरूरत होती है? Animals and plants को भी water की जरूरत होती है. Okay, and animals need water for drinking and cleaning themselves. Okay, जो animals होते हैं वो water का use क्यों करते हैं? वो लोग water का use इसलिए करते हैं पीने के लिए और अपने आप को साफ सुथरा रखने के लिए. Okay, and as we all know that many animals, they live in water. बहुत से animals हैं जो कहाँ रहते हैं? जो water में रहते हैं. Okay, and plants use water to produce food. Okay, and many plants, they also grow in water. Okay, and next thing, as we all know that water is found in three different states. Okay, so the first one is solid, second one is liquid, and the third one is gas. Okay, and ice is the solid form of the water. Okay, and water is the liquid form of water, and water vapor is the gas form of that gaseous form of water. Okay, and water can change its form. जो water होता है वो अपने form को change करता है. Okay, and what is the shape of a water? The shape of the water, that water does not have a particular shape. Okay, जो water होता है उसका अपना कोई भी particular shape नहीं होता है. Okay, so जिस भी vessel में या जिस भी बर्तन में आप उस water को रखेंगे तो क्या होता है? वो जो water होता है वो vessel का shape ले लेता है. Okay, for example, if you will pour water in a glass, so water will take the shape of that glass. Okay, अगर आपने water को glass में डाला तो वो किसका shape ले लेगा? वो उस ग्लास का शेप ले लेगा. ओके, इफ यू विल पोर वाटर इन अ बकेट, ओके, सो वाटर विल टेक द शेप ऑफ दैट बकेट. ओके, जो वाटर होगा वो किसका शेप ले लेगा? जिस जो भी बकेट का शेप होगा वाटर उसका शेप ले लेगा. ओके, सो इन द सेम वे इन दैट जिस भी बर्तन में आप उस पानी को आप रखेंगे या डालेंगे, सो दैट वाटर विल टेक द शेप ऑफ दैट वेसल. ओके, एंड व्हाट आर द सोर्सेज ऑफ वाटर? वाटर हमें कैसे कैसे मिलता है? So water is found in lakes, okay, in ponds and rivers and streams. Okay, यहाँ पे हमें क्या मिलता है? यहाँ पे हमें पानी मिलता है that lake से, river से, pond से, stream से. Okay, and we cannot use water from the sea and ocean. Okay, जो sea और ocean का water होता है उसे हम use नहीं कर सकते हैं. उसे हम use किसलिए नहीं कर सकते हैं? Because that water is salty. Okay, वो जो वाटर होता है वो वाटर कैसा होता है? वो वाटर सॉल्टी होता है, जिसे हम ड्रिंकिंग और कुकिंग या बेदिंग पर्पज से हम उसे यूज नहीं कर सकते हैं. ओके, एंड दैट वाटर बिकम्स डर्टी व्हेन वी डंप गार्बेज एंड सीवेज इनटू इट. ओके, जो वाटर होता है वो गंदा कब होता है? जब उसमें हम कुछ कचरा वगैरह उसमें हम डालते हैं तो वाटर क्या होता है? उससे वो गंदा हो जाता है. ओके, एंड we should always boil water before drinking. Okay, पानी हमेशा पीने से पहले हमें क्या करना चाहिए? उसे boil करना चाहिए. Okay, and we can also use water filters to clean water. Okay, और water filter का भी हम use कर सकते हैं water को clean करने के लिए. Okay, and we should always store water in a clean and कवर्ड कंटेनर्स. ओके, और वाटर हमेशा किस में स्टोर करके रखना चाहिए? जो बिल्कुल साफ सुथरे बर्तन या कंटेनर्स होते हैं उसमें हमें रखना चाहिए. नाउ नेक्स्ट थिंग विच वी आर गोइंग टू डिस्कस इज अबाउट द सेविंग वाटर, मीन्स हम वाटर को कैसे सेव कर सकते हैं. सो वाटर इज अ प्रीशियस नेचुरल रिसोर्स. ओके, मैंने आपसे उस दिन भी डिस्कस किया था
कि जो वाटर है वो क्या है, एक बहुत ही प्रीशियस नेचुरल रिसोर्स है. सो व्हाई इज इट कॉल्ड नेचुरल रिसोर्स, इसे हमने नेचुरल रिसोर्स क्यों बोला है, क्योंकि ये हमें कहां से मिल रहा है, ये हमें नेचर से मिला है. ओके, वाटर इज नॉट अ मैन मेड रिसोर्स, इसे मैन ने नहीं बनाया है. ओके, ये हमें कहां से मिला है, ये हमें नेचर से मिला है. सो इट इज अ वेरी प्रीशियस नेचुरल रिसोर्स. ओके, एंड वी शुड एंश्योर दैट इट डज नॉट गेट वेस्टेड. ओके, और हमें हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि जो वॉटर है वो वेस्ट ना हो रहा हो. टू सेव वॉटर वी शुड, ओके, वॉटर सेव करने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए. सो द फर्स्ट थिंग इज दैट क्लोज टैप्स प्रॉपरली. ओके, जो टैप्स होते हैं उनको प्रॉपरली क्लोज करके रखना चाहिए. नॉट लेट टैप्स रन वाइल ब्रशिंग टीथ. ओके, और ब्रश करते हुए टैप्स को खुला नहीं छोड़ना चाहिए, कि आप ब्रश कर रहे हो और टैप जो आपके वो खुले हुए हैं. ओके, एंड रीयूज वाटर व्हेनेवर पॉसिबल, जब भी आपके लिए पॉसिबल होता है वाटर को रीयूज किया कीजिए. ओके, फॉर इंस्टेंस द वाटर दैट हैज बीन यूज्ड फॉर वॉशिंग वेजिटेबल्स कैन बी फर्दर यूज्ड फॉर वॉटरिंग पॉटेड प्लांट्स. ओके, जिस वाटर से आपने वेजिटेबल्स को वॉश किया है उस वाटर को आप किसके लिए यूज कर सकते हैं, जो आपके वहां प्लांट्स लगाए हैं, आपने पॉटेड प्लांट्स जो गमलों में प्लांट्स लगाए हैं उसमें आप वाटर को दे सकते हैं, वाले कौन से वाले को, जिससे आपने वेजिटेबल्स को वॉश किया है. ओके, एंड कलेक्ट रेन वाटर एंड यूज इट फॉर वेरियस एक्टिविटीज. ओके, जो रेन वाटर होता है उसे आप कलेक्ट कर सकते हैं, उसे और अलग अलग एक्टिविटीज के लिए आप उसे यूज कर सकते हैं. सो दिस इज कॉल्ड व्हाट, दिस इज कॉल्ड रेन वाटर हार्वेस्टिंग. इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे रेन वाटर हार्वेस्टिंग. ओके, नाउ हियर आई एम स्टार्टिंग चैप्टर नंबर 20, ड्रॉप बाय ड्रॉप. ओके, सो ओपन पेज नंबर 134. ओके, सो हियर आई एम स्टार्टिंग. माधो लिव्स इन बज्जू, अ स्मॉल विलेज इन राजस्थान. ओके, सो माधो जो था वो कहां पे रहता था, वो बज्जू विलेज में, और ये स्मॉल विलेज, ये छोटा गांव कहां पे है, इट इज इन राजस्थान. ओके, इट इज हार्डली अ विलेज, ऑल यू सी इज सैंड ऑल अराउंड. ओके, आपको मुश्किल से क्या एक विलेज सा लगेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे चारों तरफ सिर्फ रेत ही रेत है. वन कैन सी सम हाउसेज वेन द सैंड डज नॉट ब्लो. ओके, और आपको जो विलेज है वहां पे जो घर है वो आप कब दे सकते हो, जब वहां पे हवा या आंधी मीन्स नहीं चल रही हो. ओके, एवरीवन इज माधोज फैमिली इज अपसेट. ओके, जो माधो के विलेज में है क्या है, सभी लोग बहुत अपसेट हैं, बहुत दुखी हैं. एवरी समर देयर इज वाटर स्कैरसिटी इन हिज प्लेस. ओके, और हर समर सीजन में क्या होता है, वहां पे पानी की कमी हो जाती है. This year it is worse. Okay, तो जो ये साल है ये साल उनके लिए बहुत ही ज्यादा worse means बहुत ही ज्यादा बुरा है. It did not rain at all. Okay, वहां पे बिल्कुल भी बारिश नहीं हुई है. His mother and sister have to walk a longer distance to fetch water as the nearby pond has also dried. Okay, जो माधो की मदर और सिस्टर हैं उनको बहुत लंबे डिस्टेंस कवर करके क्या करना पड़ता है, वहां से पानी लाना पड़ता है, क्योंकि जो उनके घर के पास जो पॉन्ड था, जो तालाब था, वो सूख चुका है. ओके, ईच डे दे स्पेंड आवर्स जस्ट टू गेट 4 पॉट्स ऑफ वाटर. ओके, और हर रोज क्या होता है, हर रोज इन्हें घंटों घंटों वेस्ट कमिंस करने पड़ते हैं, किसके लिए, सिर्फ 4 पॉट्स ऑफ वाटर के लिए. ओके, 4 मीन्स पॉट्स ऑफ वाटर के लिए. वाइल वॉकिंग ऑन द हॉट सैंड देयर फीट बर्न एंड ब्लिस्टर्स जस्ट कैन नॉट बी अवॉइडेड. ओके, सो उनको क्या करना पड़ता है, उनको जो गर्म रेत है उसमें से होते हुए जाना जाता है, जिससे क्या होता है, उनके पैर जल जाते हैं. ओके, सो व्हेन द ट्रेन कैरिंग वाटर कम्स दे आर वेरी हैप्पी. ओके, तो वहां पे क्या होता है, जो ट्रेन में जब वाटर आता है मीन्स जो ट्रेन पानी लेके आती है, तब उन्हें बहुत ज्यादा खुशी होती है. माधोस फादर गोज टू फेच वाटर इन हिज कैमल कार्ट. ओके, और जो माधो के फादर हैं वो पानी लेने कैसे जाते हैं, वो कैमल कार्ट मीन्स ऊंट गाड़ी में वो पानी लेने जाते हैं. बट दिस डज नॉट हैपन ऑफन, लेकिन ये अक्सर नहीं होता है. People keep waiting days and days for water. Okay, और जो लोग हैं वो बहुत दिन तक पानी का वेट करते रहते हैं.
सम पीपल कलेक्ट रेन वॉटर, ओके, तो और कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोग रेन वॉटर को इकट्ठा कर लेते हैं. दिस इज डन बाई ए स्पेशल मैथड, ओके, और ये एक स्पेशल मैथड से किया जाता है, बाय मेकिंग टैंक्स, ओके, तो वो लोग क्या करते हैं, टैंक्स बना लेते हैं. डू यू नो वट अ टंका इज एंड हाउ इट इज बिल्ट, ओके, आपको पता है टंका क्या होता है और ये कैसे बनाया जाता है. टू बिल्ड अ टंका, एक टंका या टैंक बनाने के लिए अ पिट इज डग इन द कोर्टयार्ड, ओके, एक पिट को कोर्टयार्ड मीन्स आंगन में क्या किया जाता है, उसे डिग मीन्स वहां पे खोदा जाता है, एंड इट इज मेड पक्का, और उसे पक्का किया जाता है. द टंका इज कैप कवर्ड विथ अ लिड, ओके, और जो टंका होता है उसे किससे कवर किया जाता है, लिड मीन्स एक ढक्कन से उसे कवर किया जाता है. द रूफ ऑफ द हाउस इज मेड स्लोपिंग सो दैट द रेन वॉटर कलेक्टेड हेयर फ्लोज थ्रू अ पाइप इन टू द टंका, ओके, सो जो रूफ होती है वो कैसी बनाई जाती है, वो स्लोपी रूफ बनाई जाती है, जिसमें क्या होता है, जो रेन वॉटर है वहां से फ्लो होता हुआ किसके थ्रू, पाइप के थ्रू वो सीधे टैंकी में या टैंक में चला जाता है, ओके. अ सीव इज अटैच टू द माउथ ऑफ द पाइप सो दैट नो डर्ट गोज इन टू द टंका. दिस वॉटर इज यूज फॉर ड्रिंकिंग आफ्टर इट इज क्लीन्ड, ओके, तो साफ करने के बाद इस पानी को पीने के लिए उसे यूज कर सकते हैं, ओके. Sometimes Madho is allowed to take water from one of the tankas of the village, okay? और कभी कभी माधव को इस चीज की परमिशन होती है कि विलेज में जो भी टंका या टैंक है वहां से वो पानी ले सकता है, ओके. हेयर यू कैन सी सम क्वेश्चंस आर गिवन, फर्स्ट वी विल डिस्कस दिस वन, ओके. सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट फ्रॉम वेयर डू द पीपल इन माधोज विलेज फेच वॉटर फॉर ड्रिंकिंग, ओके, माधो के विलेज में लोग कहां से पानी लेके आते थे पीने के लिए. सो द करेक्ट आंसर इज फ्रॉम द नियर बाय पॉन्ड, ओके, जो उनके घर के पास जो पॉन्ड था वहां से वो पीने के लिए पानी लेके आते थे. हु फेचेस वॉटर इन माधोज हाउस, माधो के घर में पानी लेके कौन आता था, दैट माधोज मदर एंड सिस्टर, ओके. नाउ टर्न द पेज, ओपन पेज नंबर 136, ओके. Just like Madho, Sonal also faces water scarcity in her house. Okay, तो माधो की तरह ही सोनल को भी उसके घर में भी क्या थी, water scarcity means पानी की कमी थी. She lives in Bhavnagar. वो कहाँ पे रहती है, वो भावनगर में रहती है. Water is supplied only for half an hour in a day. Okay, और water की जो supply है वो सिर्फ एक दिन में सिर्फ कितनी देर के लिए होती है, हाफ एन आवर मीन्स आधे घंटे के लिए होती है. ऑल द पीपल ऑफ द एरिया डिपेंड ऑन ओनली अ सिंगल टैप, ओके, और जो भी उस एरिया के जो लोग हैं वो किस पे डिपेंड करते हैं, वो एक सिर्फ वहां पे एक टैप है वो लोग उस पे डिपेंड करते हैं. कैन यू इमेजिन व्हाट हैपेंस, सोनल इज डिटरमाइंड टू टेक वॉटर फ्रॉम द टैप, व्हेनेवर शी गेट्स अ चांस शी फिल्स हर बकेट इवन इट इज जस्ट ड्रॉप बाय ड्रॉप, ओके, और सोनल क्या करती है, जब भी उसे चांस मिलता है वो पानी लेने के लिए चली जाती, भले ही कैसा ड्रॉप बाय ड्रॉप मीन्स बूंद बूंद वहां पे पानी आ रहा हो, ओके. सो नाउ हियर यू कैन सी वन क्वेश्चन इज देयर, कैन यू थिंक ऑफ वेज ऑफ सेविंग वॉटर, ओके. सो व्हाट यू विल राइट, दैट डोंट लीव टैप टू ओपन, ओके, डू नॉट बाथ इन रनिंग टैप, ओके, and recycle water if it is possible and do not spoil water, avoid wastage of water. Is it clear to everybody? Okay.